इस लड़के को भगवान ने इतना सुंदर बना दिया है कि जब यह लड़का स्कूल में पढ़ने के लिए जाता था, तब सभी लड़कियां इस पर फिदा हो जाती थीं। इसीलिए यह लड़का अपने चेहरे पर कई तरह के लेयर लगाकर चलता था, ताकि इसके चेहरे को कोई देख ना ले। लेकिन दोस्तों, आओ, आज इसके चेहरे को साफ करके देखते हैं। आखिर इतना सुंदर लड़का कौन है दोस्तों? ये आखिरी लेयर है, लेकिन इसके चेहरे को देखने से पहले हर कोई मां को लाइक करता है। आज मैं देखता हूं कि बाबा के बारे में कौन लाइक करता है। दोस्तों, ये रहा इस लड़के का चेहरा। अगर ये आपको सुंदर लगा हो, तो इसके लिए एक लाइक कर दो।